हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो मैं ये डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग ये जो रोड साइड बदस गांव में इस टाइम इन बकरवालों के डेरों पे हूँ मैं। देख सकते हो गाइस, मैंने हेल्पलाइन नंबर पे तहसीलदार को सबको कॉल की थी। जो वहाँ पीछे से जो एरिया है वो पूरा मतलब इस साइड में पानी इनकी इस साइड में आ गई है। अब इसके एरिया पानी के एरिया में आ चुके हैं। देख सकते हो पानी कितना ज्यादा हो गया, थोड़ा सा रहा है पानी, मतलब वहां से पूरी रोड थी जो उस साइड पानी फिर गया। हर बंदे को मैंने कनेक्ट किया, तहसीलदार को, और हेल्पलाइन नंबर जो देते हैं बोलते हैं हेल्प करते हैं। किस चीज की हेल्प की? आगे से धमकियां देते हैं, वो दूसरी धमकी देते हैं, ये करेंगे वो करेंगे। ये कोई कुछ नहीं करने वाले हैं और इन सब के ऊपर एक्शन होना चाहिए। ये हेल्प करने के लिए बैठे हैं या धमकी देने के लिए बैठे हैं, ये मुझे बताना। और मैं ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग बरिस गांव में बहुत बुरी हालत हो गई। जो ये पूरा एरिया ये पूरा मतलब खत्म होने वाला है। वहां से पानी देख सकते हो, प्लांट कैसे यहाँ से वो जहाँ से छिड़ के प्लांट कैसे आ रहे हैं। देख सकते हो वहां से जो ईरान वहाँ जो कश्मीरी लोग खड़े हैं वहां से इस साइड में पूरी रोड खत्म हो गई, पानी इस साइड आ रहा है और इनकी कोई हेल्प करने के लिए तैयार नहीं है। ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और मेरी यही रिक्वेस्ट है क्योंकि यहाँ से जल्दी कोई टीम पहुंचनी चाहिए। कोई कुछ नहीं है, नहीं कुछ खोला और कुछ पंचायत घर दिया था इनको, वहाँ ज्यादा से ज्यादा बहुत वहाँ आदमी 2 मिनट नहीं बैठ सकता, वो बहुत ज्यादा मुश्किल आ रही है। और बोलते हैं ओल्ड मैन जो हमारे साथ है वो कहाँ जाएंगे, मुझे यही बताना। जो बिल्कुल चल नहीं सकते उठा के इधर उधर निकालने पड़ते हैं। देख सकते हो प्लांट कैसे आ रहे हैं, पहले यही देखो, यहाँ हम कहाँ बचेंगे पहले यही बताना मुझे। और तहसीलदार और हेल्पलाइन वाले धमकी दे रहे हैं, कोई बात नहीं, उनको हम टकरेंगे, कोई टेंशन नहीं।